रायगड महाराष्ट्रासह विदेशातील ताज्या बातम्या पाहण्यासाठी मॅक्स इंडिया लाईव्ह चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबायला विसरू नका

और इन है तीन चार दिन उन्हें भी मौज करने दीजिए वो भी बड़ी मेहनत की है इस पूरे चुनाव में भागदौर में तो वो उनका आग्रह होगा और रही बात महाराष्ट्र में महाराष्ट्र में अड़तालीस सीटों में से इंडिया गठबंधन और महाविकास आघाड़ी बहुत ही अच्छी स्थिति में है हम अट्ठाईस से बत्तीस सीटें जीत रहे हैं और उद्धव बाला साहब ठाकरे जी अकेले सोलह से चौदह सीटें जीत रहे हैं कांग्रेस शरद पवार जी अच्छा कर रहे हैं ये सब देखकर बीजेपी और नकली शिवसेना नकली राष्ट्रपति बौखलाई हुई है लेकिन एग्जिट पोल का सहारा है क्योंकि जी ने ट्वीट किया है प्रधानमंत्री तो जी अभी भी मौन और साधना से आए हैं एग्जिट पोल देख बहुत खुश हैं उत्साह में है हम उनके उत्साह को कम नहीं करना चाहते लेकिन प्रधानमंत्री जी आपके ट्वीट को देख के भ्रष्टाचार और परिवारवाद के आप बोलने लायक आपका परिवारवादान का परिवार, परिवार, परिवार जीतन मांझी के परिवार का दिखाई नहीं देता असंख्य नेता आपकी पार्टी में परिवारवादी है उनका परिवारवाद दिखाई नहीं देता केवल दूसरों का भ्रष्टाचार का जीत दादा पवार का नहीं शुभ अधिकारी का नहीं हेमंत शर्मा का नहीं महाराष्ट्र में साठ से ज्यादा नेता है मैं किसी का नाम नहीं लू वो सब के सब भ्रष्टाचारी सब सीबीआई के केस के चल रहे थे बंद हो गए अभी थोड़ी समय के लिए उनका भ्रष्टाचार भी तो परिवारवाद और भ्रष्टाचार पर घूमने प्रधानमंत्री जी नहीं बचे फिर भी वो अभी मौन से आए हैं साधना से आए हैं हमारे सनातन धर्म हिंदू धर्म में किसी को दुख देने का कोई उदाहरण नहीं मिलता है हम यही चाहते हैं कि प्रधानमंत्री दो तीन दिन आप उत्साह में रहिए उसका आपको विपक्ष का नेता भी बनने को

दो धारी तलवार है सही बैठ जाए राज्य का विकास हो जाता है गलत जाए हाथ पर काट देता दो धारी तलवार के बारे में क्या हो सकता है एग्जिट पोल सच भी साबित हो जाए हम जनता के पास जाकर फिर अपनी काबिलियत दिखाएंगे फिर उनका आशीर्वाद लेने की कोशिश हो सकता है झूठ हो जाए हमारी सरकार बन जाए तो जनता से किए गए वादों को पूरा करेंगे विकास पर काम इंडिया में एक सर्वे है है प्लस बात कर रही जनता का सर्वे इंडिया गठबंधन मतलब जनता नाम में इंडिया है नाम में भारत है ये तो ये लोग नफरत करते हैं ना इंडिया से इसके लिए हमको इंडी कहते हैं इंडी इंडिया कहता इनको अच्छा नहीं लगता ये खुद नहीं है ये पाखंडीय तो पाखंडियों को बहुत ज्यादा हमें ज्ञान देने की आवश्यकता महाराष्ट्र में किस तरह का महाराष्ट्र में बताया तो महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी अट्ठाइस से बत्तीस सीटें जीत रही है सबसे बड़ा दल उद्धव बाला साहब शिवसेना ठाकरे परिवार का जो हमारा पार्टी है वो और मशाल जीते बाकी तो देखते हैं बाकी कांग्रेस और एन सी पी साथ में एग्जिट पोलवर वर प्रश्न चिन्ह उभा करत होते आमची इच्छा नाही कोणाला निराशाजनक स्थिति मध्ये घेऊन जाऊ पण ही एग्जिट पोल चुकीचे आहे महाराष्ट्र आम्ही अठ्ठावीस ते बत्तीस सीट जिंकत आहे बाकी जे रिकामी जागा आहे ते एनडीए जिंकणार आम्ही असं नाही सांगतील की बी जे पी आणि लोक म्हणत होते अडतालीस पैताळीस सीट ते जिंकणार बाकी तीन चार सीट इंडियाकडे गटबंधन आम्ही असं काही बोलणार नाही आम्हाला पूर्ण खात्री आहे की देशामध्ये इंडिया गठबंधनची पूर्ण बहुमतची सरकार जिंकणार आहे असा इंडिया आणि भारतीय जनतेच्या एक्झिट पोल आहे पण ज्यांना खुशी मिळत आहे हे त्यांना खुश होऊ द्या ते उत्साहामध्ये आहे ते उत्साहामध्ये राहू द्या आम्ही कोणत्या उत्साहामध्ये भंग पाडणार नाही आम्हाला पूर्ण खात्री आहे की तीन चार दिवस नंतर जेव्हा चार जून येईल इंडिया गठबंधनची खूप मोठी कोसळली होणार आणि महाराष्ट्रामध्ये महाविकास आघाडी सर्वात जागा जिंकून जिंकणतील आणि महाराष्ट्रामध्ये चार महिन्यानंतर विधानसभेचे इलेक्शन आहे त्या निकालच्या नंतर महाराष्ट्र विधानसभा तयारी ते आम्ही सगळे लावतो